नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक ऋषि मुनि मोबाइल। आशा करता हूँ होली और गंगा मेला का त्यौहार आप सभी का अच्छा गया होगा। सपोज दैट किसी का फोन टूट गया हो या पानी में चला गया तो आप उसको विजिट करा सकते हैं ऋषि मुनि मोबाइल। टूटे हुए फोनों को रिपेयर करते हैं, चार्जिंग से रिलेटेड, कॉम्बो से रिलेटेड, नेटवर्क से रिलेटेड, मदरबोर्ड से रिलेटेड सारा रिपेयरिंग का काम ऋषि मुनि मोबाइल पे होता है। साथ में अगर आपको नया फोन परचेज करना है, सारी कंपनियों का स्टॉक है, यूपीआई ऑफर है, कैशबैक ऑफर है, ब्रांड ईएमआई है, क्रेडिट कार्ड ऑफर है, साथ ही साथ ऋषि मुनि मोबाइल की तरफ से गिफ्ट ऑफर चल ही रहा है। ये सारा ऑफर लेने के लिए आपको कहां विजिट करना है? ऋषि मुनि मोबाइल S17 कल्याणपुर चुंगी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के सामने। शेयर कर दीजिए अपने उन दोस्तों और रिश्तेदारों का ये रील जिनका फोन खराब हो गया, उनको नया लेना है या रिपेयर कराना है, तो विजिट करें ऋषि मुनि मोबाइल। धन्यवाद।